अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है ठीक ठाक होंगे, फिट फाट होंगे, खूब अच्छे से अपनों का और अपने बर्ड्स का ख्याल रख रहे होंगे। मैं हूं राव मोहम्मद रिजवान अत्तारी और आप देख रहे हैं बर्ड्स प्लैनेट पाक वतन। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करेंगे तो बेल आइकन अपीयर होगा, उसे प्रेस कीजिए ताकि आपको हमारी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके और आप कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना कर पाएँ। और जिन दोस्तों ने पहले से चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है उनका बहुत बहुत शुक्रिया। आज की वीडियो में आपको एक ऐसी चीज़ दिखाएंगे जो हमारे साथ एक मिसहैप हुआ है। ये जो मटकी आप देख रहे हैं जिसके अंदर मादी अपने बच्चों को फीड करवा रही है, इस मटकी के ऊपर एक ढक्कन रखा हुआ था और उस ढक्कन में नेस्टिंग मटीरियल डाल के इन खुमरों ने ब्रीड कर रखी थी और ये ढक्कन कल गिर गया। ये देखें ये टूट गया है, ये इसके टुकड़े पड़े हुए हैं और ये जो अंडे थे दोनों ये भी गिर के टूट गए हैं और ये अंडे ख़राब हो गए हैं। और मतलब ये एक बहुत बड़ा मिसहैप है। कल से ये बर्ड्स भी बहुत परेशान है और बार बार बेचैनी का मुजाहरा कर रहे हैं। कभी बेचारे ऊपर की तरफ जाते हैं, जिस तरह कि आप अभी भी इस कमरे को देख रहे हैं। यहाँ पे इसका ये नेस्टिंग वाला मटेरियल रखा हुआ था, यहाँ पे वो ढक्कन रखा हुआ था। अब नीचे जो मादी है मटकी के अंदर, वो देख रहे हैं आप कितनी मतलब गुस्से में है, अग्रेसिव है और वो नहीं पसंद करती कि यहाँ पे बैठे। और आई थिंक कि इसकी रीज़न भी यही बनी है कि ये दोनों कुमरे बैठ गए होंगे अंडों पे ढक्कन में। और फिर ये जो मतलब हमारे बजरी हैं, बजरीगर ऑस्ट्रेलियन, इन्होंने इनके साथ फाइट की होगी, जिसके नतीजे में ये ढक्कन नीचे गिर गया और इसके अंडे टूट गए। शाम में जब मैंने देखा तो ये अंडे दोनों टूटे हुए थे और ढक्कन नीचे गिरा हुआ था और इसके टुकड़े टुकड़े हो गए थे। तो ये फाइटिंग की वजह से ज़्यादा चांसेस हैं। जिस तरह के आप अभी भी देख रहे हैं मादी कितनी अग्रेसिव है और वो मटकी के अंदर से निकल आई है और इनको मारने के लिए बेचैन है और ये कितने बेचारे परेशान हैं। और उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ये हफ्ते से 10 दिन के अंदर दोबारा ब्रीड कर देंगे। लेकिन ये जो अंडे आप देख रहे हैं ये तकरीबन 4-5 दिन के तो हो गए होंगे अंडे, मतलब अगले 10 दिनों में इनमें से बच्चे निकल आने थे, लेकिन अंडे टूट गए हैं। शायद किस्मत में यूँ ही लिखा था। तो ठीक है व्यूअर्स, आप एहतियाती तदाबीर ज़्यादा से ज़्यादा आप भी अपनाएं। हम भी कोशिश करें कि आइंदा से ऐसा नुकसान ना हो, क्योंकि अब ये हम ढक्कन जो है ये तो साफ ज़रा टूट गया है, तो ये नया लेके आएंगे इनके लिए नेस्टिंग के लिए। और इनको अब ऊपर नहीं रखेंगे, नीचे रखेंगे, एहतियात करेंगे। तो ठीक है व्यूअर्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक दुआ में याद रखिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। सब्सक्राइब करेंगे तो बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें, क्योंकि जब तक आप बेल आइकन को प्रेस नहीं करेंगे उस वक्त तक आपको हमारी अपलोडेड वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा। हमारी इन्फॉर्मेटिव वीडियो को नोटिफिकेशन अपने मोबाइल पे फौरी हासिल करने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक फ़ी अमानिल्लाह, अल्लाह हाफ़िज़।